बार बार सर्दी की समस्याएं लग जाती है, तेज बुखार बदन में दिखते हैं, बदन में दर्द जैसी समस्याएं दिखती है, पर्याप्त नींद नहीं आती है, तो आप इस नुस्खे को आजमाएं, बिल्कुल ही आपके लिए फायदेमंद है। अदरक, तुलसी पत्ता, काली मिर्च पाउडर, काला नमक का आप काढ़ा बना करके पिए। ऐसा सुबह सुबह खाली पेट आप दिन में एक बार या शाम में भी एक बार, यानी दिन में 2 बार आप कर सकते हैं। ऐसा करने से कुछ ही समय के बाद आपकी होने वाली सर्दी जुकाम की समस्याएं समाप्त हो जाती है। इसके साथ शरीर में इम्यूनिटी क्षमता भी मिलती है, जो आपके शरीर को डेवलप करती है, आपको इम्यूनिटी क्षमता, प्रतिरोधक क्षमता लाती है।